वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा आप जो है ना किसी भी एंड्रॉयड मोबाइल का चार्जर कैसे चेंज कर सकते हैं, जैक कैसे चेंज कर सकते हैं, कैसे टेस्ट कर सकते हैं कि इसका जैक ख़राब है कि नहीं। तो जल्दी के साथ हम इस डिवाइस की मदद से एक दफ़ा इसको एक डिवाइस की मदद से एक दफ़ा चार्जर में लगा के इसको चेक कर लेते हैं कि हमारा चार्जर इसके अंदर पावर जा रही कि नहीं जा रही। पावर बैंक के साथ डिवाइस को लगाते हैं, डिवाइस के साथ लगाते ही जैसे ही लगाएंगे इसके अंदर वोल्टेज स्टार्ट हो जाएंगे। मैं आपको प्रॉपर तरीके से दिखा दूंगा। इसके अंदर पिन को लगाते हैं, देख सकते हैं कनेक्ट होके साउंड देके फिर ये ऊपर से इसका कोई आइकन वगैरह कुछ भी शो नहीं हो रहा। अभी शो हो गया है लेकिन ये प्रॉपर तरीके से हमारी चार्ज नहीं कर रहा। तो डिवाइस की मदद से देख सकते हैं 0.63 एम्पेयर्स के अंदर जा रहे हैं और वोल्ट भी जा रहे हैं। और कभी कभार चार्जर हिल जाता है, कभी लग जाता है, तो इसको थोड़ा सा हिला के एक दफ़ा चेक कर लेते हैं। तो ये देख सकते हैं काफ़ी लूजिंग है इसके अंदर। देख सकते हैं उसके ऊपर से साइन बार बार आ रहा है, जा रहा है। तो अभी हम इसको जैक को चेंज करके आपको बताएंगे और इस फाल्ट को जल्दी से क्लियर करेंगे। तो दोस्तों आपने अगर हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी के साथ हमारी वीडियो को लाइक कर दें और हमारे साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो फिलहाल हम इसको जल्दी से खोल लेते हैं, फिर उसके बाद आपको प्रॉपर तरीके से स्टेप बाय स्टेप बताते हैं कि हमने इसको कैसे चार्ज करना है और बगैर हीट गन के इसको कैसे उतार के कावी से ही उतारेंगे और कावी से ही दोबारा आपको लगा के टेस्ट करवाएंगे। फिलहाल मैं जल्दी के साथ इसको खोल लेता हूँ। टिप लग खोल लेते हैं। आपने पूरा फ़ोन खोलना नहीं, पूरे फ़ोन को खोलने की ज़रूरत कोई भी नहीं है। आपने जस्ट ये नीचे वाला हिस्सा खोल लेना है। मैं ज़रा जल्दी के साथ इसको खोल लेता हूँ। तो दोस्तों जल्दी के साथ हमने पीसीबी को बाहर निकाल लिया। ये देख सकते हैं इसके साथ ये जंग वगैरह डस्ट वगैरह लगी हुई है, सारा कुछ ये ब्लैक ब्लैक हुआ हुआ है। और इसके अंदर इतनी खास क्वालिटी का जैक भी नहीं लगा हुआ। हम इससे भी अच्छी क्वालिटी का जैक इसके साथ लगाएंगे और प्रॉपर तरीके से आपको कावी की मदद से निकाल के दिखाएंगे और कावी की मदद से भी लगा के बताएंगे। तो इस पर कोई हॉट एयर गन की ज़रूरत नहीं है। तो आपने चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है अगर आपको वीडियो पसंद आए। तो मैं जल्दी के साथ ज़रा इसको एक दफ़ा निकाल लेता हूँ बाहर। तो दोस्तों इसको निकालने के लिए आपको इस तरह का ब्रोज़ा और पेस्ट वगैरह होनी चाहिए। पेस्ट इसके ऊपर पहले लगा लेते हैं थोड़ी सी, ताकि इसकी जो है ना सोल्डिंग को थोड़ा सा नरम कर दे, पुरानी सोल्डिंग जो इसके ऊपर लगी हुई है। तो इसके लिए आपके पास 60 वाट का काविया होना चाहिए। 30 वाट की काविया से जैक आपका नहीं उतरेगा, इससे आपके प्रिंट डैमेज हो जाएंगे। तो आपके पास 60 वाट का काविया इसके लिए होना चाहिए। तो इसके ऊपर हम मज़ीद सोल्डिंग करके इसको थोड़ा सा हीट कर लेते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों थोड़ी सी देर बाद हीट होने के बाद ये देख सकते हैं आप, ये जैक हिलना स्टार्ट हो गए। आराम से हमने किया और बाहर आ गया। अगर आप 30 वाट की कावी से करेंगे तो ये आपके प्रिंट डैमेज कर देगा बैक साइड वाले, और आपका जो है ना जैक प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं करेगा। अब हम इसको एक दफ़ा क्लीन कर लेते हैं। आपने पेट्रोल या कोई भी केमिकल इसके अंदर इस्तेमाल कर लेना। जो इस्तेमाल होता है इसके अंदर CTC आती है, कुछ और भी केमिकल काफ़ी आते हैं। मैं इसको सब फिलहाल पेट्रोल की मदद से क्लीन कर रहा हूँ। दूसरी साइड से भी आपने क्लीन कर लेना है, लेकिन आपने बिल्कुल माइक के ऊपर पेट्रोल नहीं लगाना। अगर पेट्रोल माइक के ऊपर चला गया तो आपका माइक ख़राब हो जाएगा। ये आपने काफ़ी एहतियात करनी होती है। दोस्तों क्लीन करने के बाद हमने इन सुराखों को जो है ना प्रॉपर तरीके से इसके ऊपर से सोल्डिंग ख़त्म करके इनके होल जो है ना प्रॉपर तरीके से हमने खोल लेने हैं। मैं चाहूँ तो इसको होल को खोले बगैर इसके ऊपर नया जैक लगा सकता हूँ, लेकिन आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल काम होगा। मैं तो इसको खोले बगैर भी इसके ऊपर जैक लगा दूंगा। इसको इन सुराखों को साफ़ करने के लिए इस तरह की ये डी सोल्डिंग वायर आती है। इसको सोल्डिंग विक भी बोलते हैं और भी इसके काफ़ी नाम होते हैं। तो अगर आपके पास इस तरह की कोई सोल्डिंग वायर नहीं है तो आप इस तरह की, आपके पास कोई भी कॉपर की वायर हो, आप इसकी मदद से भी इनके पॉइंट को खाली। अब हम इनके सभी सुराख को खोल लेते हैं डी सोल्डिंग वायर की मदद से।
तो देख सकते हैं दोस्तों, सभी सुराखों को हमने प्रॉपर तरीके से खोल लिया है। एक दफ़ा हम आपको ये क्लीन करके भी चेक करवा देते हैं पेट्रोल की मदद से। हमने इसके अंदर अच्छी क्वालिटी का जैक लगा देना है। जैक के अंदर थोड़ी सी पेस्ट लगा लेते हैं। पेस्ट लगाने के बाद हल्का सा सोल्डर आपने लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं लेना, बिल्कुल हल्का सा लेना है। देख सकते हैं मैंने भी बिल्कुल हल्का सा ले लिया है। और इन पॉइंट्स के ऊपर आपने थोड़ा थोड़ा करके टच करना है। उसके बाद आपने जैक को भी दोबारा पेट्रोल की मदद से क्लीन कर लेना है। जो कि पेस्ट इसके अंदर लगी हुई यहाँ पे खुश्क होकर इसकी फिटिंग नहीं बैठी, आपने पहले इसको लाजमी क्लीन करना है। दोस्तों अब आपने जैक को बिठाना है बिल्कुल प्रॉपर तरीके से। देखना होल्स के अंदर जब होल खुले होंगे तो बिल्कुल प्रॉपर तरीके से देख सकते हैं हमारे पॉइंट के ऊपर पॉइंट आ जाएगा। देख सकते हैं बिल्कुल पॉइंट के ऊपर पॉइंट आ रहा है। तो आपने इसको हल्का सा ऊपर से ऐसा ऐसे प्रेस करना है। और एक कोना आपने जो है ना सोल्ड कर देना है, कोई भी एक कोना जो मर्जी आप सोल्ड कर दें, लेकिन होना फिटिंग बिल्कुल सभी कॉर्नर की बराबर होनी चाहिए। तो मैं आपको एक दफ़ा सोल्ड करके दिखा देता हूँ। तो ये एक हमारा कॉर्नर फिट हो गया। अब हमने इसको छोड़ देना है, चेक कर लेना है कि सभी कॉर्नर्स हमारे लेवल हैं। तो ये हमारी सोल्डिंग नहीं हुई प्रॉपर तरीके से, फिर हम इसको एक दफ़ा सोल्डिंग करते हैं। अब हमारी सोल्डिंग हो गई है, पॉइंट के ऊपर बिल्कुल प्रॉपर तरीके से पॉइंट आ रहा है। अब हम इसके सभी पॉइंट को थोड़ा थोड़ा सोल्ड कर लेते हैं। हल्का सा ऊपर से प्रेस करेंगे मामूली सा, और ये जैक अपनी जगह पर प्रॉपर तरीके से बैठ गया है। इसके ऊपर थोड़ी सी पेस्ट लगा लेते हैं। अब हमारा टांका बिल्कुल प्रॉपर तरीके से मजबूत हो जाएगा। एक दफ़ा उल्टा करके भी इसको
उल्टी साइड से भी बिल्कुल सोल्डिंग कर लेते हैं ताकि हमारा ये दोनों तरफ से मेल्ट हो जाए। दोस्तों अब बारी है इनकी मेन पिनों को सोल्ड करने की। इसके ऊपर पहले पेस्ट लगा लेते हैं। बिल्कुल हल्की सी पेस्ट लगानी है और उसके बाद बारी बारी इन पिनों को सोल्ड कर देते हैं। और अब हम इनको क्लीन कर देते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों सभी प्रिंट एक दूसरे से अलग अलग है और बिल्कुल प्रॉपर तरीके से हमारा ये जैक लगा हुआ है। सभी प्रिंट हमारे अलग अलग है। आप में इसमें इनमें से कोई भी एक प्रिंट को आपस में नहीं जोड़ना, सभी प्रिंटों में गैप होना चाहिए। तो अब दोस्तों इसकी एक दफ़ा फाइनल टेस्टिंग कर लेते हैं। देख सकते हैं मुकम्मल प्रॉपर तरीके से इसकी फिटिंग बनी हुई है। दूसरी साइड से भी चेक कर सकते हैं। अब हम एक दफ़ा इसकी फिटिंग कर लेते हैं, जैक के अंदर लगा के चेक करते हैं इसके बाद हमारा करंट इसके अंदर जा रहा है कि नहीं जा रहा। तो दोस्तों हम पैकिंग के बाद एक दफ़ा इस डिवाइस की मदद से चेक कर लेते हैं कि हमारा मोबाइल अभी चार्ज हो रहा है कि नहीं हो रहा। जैसे ही हमने इसके अंदर केबल इन की तो ये चार्जिंग का साइन इसके ऊपर आ गया और हमारा मोबाइल चार्ज होना स्टार्ट हो गया। 10% हमारी बैटरी है। तो देख सकते हैं 5.6 वोल्ट आ रहे हैं, 0.93 एम्पेयर और 140 mAh की मदद से हमारी बैटरी चार्ज हो रही है। तो आप देखते जाएंगे जैसे जैसे हमारा एम्पेयर इसके अंदर जाता जाएगा यहाँ पे हमारे एमएच भी बढ़ना स्टार्ट हो जाएंगे। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ से भी हमारी पावर इसके अंदर जा रही है। पावर बैंक को थोड़ा सा पीछे कर देते हैं, मोबाइल फ़ोन को थोड़ा सा आगे कर लेते हैं। थोड़ी देर हम इसको चार्जिंग पे छोड़ देते हैं, फिर उसके बाद दोबारा टेस्ट करेंगे कि हमारी इसने चार्जिंग को परसेंटेज के ऊपर लेके गया है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल जैसे ही हम इसको हिला रहे हैं कोई इसके ऊपर साइन नहीं आ रहा और प्रॉपर तरीके से जो है ना हमारा ये जैक काम कर रहा है। तो देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी देर बाद हमने टेस्ट किया, वही हमारा सेम एम्पेयर इसके अंदर जा रहा है और 258 मिली एम्पेयर हावर इसके अंदर ट्रांसफ़र हो गया। चेक कर लेते हैं बैटरी हमारी कितनी चार्ज हो गई है। देख सकते हैं दोस्तों बैटरी हमारी 12% चार्ज हो गई है। उस टाइम हमारी 9 या 10 के लगभग बैटरी थी।
तो फाइनली दोस्तों आज की वीडियो यहीं तक थी। तो मिलते हैं नेक्स्ट किसी और वीडियो में। फिलहाल हमें दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सारा रखिएगा ख्याल, अपनी दुआ में रखिएगा याद। पाकिस्तान जिंदाबाद।